एक चिड़िया पेड़ पर अपना घोंसला बना रही थी। नीचे एक बिल्ली चुपके से बैठी थी और उसे पकड़ने का इंतजार कर रही थी। जैसे ही बिल्ली छलांग लगाने वाली थी, चिड़िया ने जोर से ची ची किया और अपनी टोली को बुला लिया। सारी चिड़िया मिलकर बिल्ली पर टूट पड़ी और बिल्ली डरकर भाग गई। आखिर में चिड़िया मुस्कुराते हुए अपने घोंसले में बैठ गई। सीख है, एकता में ताकत है।